बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हम बेसिकली स्टडी करने जा रहे हैं एसिड्स एंड बेसिस, ठीक है। और इस पूरे क्लास में हमारी ये कोशिश होगी कि विल ट्राई टू कवर द कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। एसिड्स और बेसिस का जहां तक जो कॉन्सेप्ट है, नॉर्मली हमारे पास 4 कॉन्सेप्ट्स है, ठीक है। सो वी हैव 4 कॉन्सेप्ट्स ऑफ एसिड्स एंड बेसिस। सो वी हैव 4 कॉन्सेप्ट्स ऑफ एसिड्स एंड बेसिस। So we have 4 concepts of acids and bases. Concept number 1, that is Arrhenius concept. Arrhenius concept. Concept number 2, that is your Bronsted concept. Bronsted को आप लॉरी ब्रॉन्स्टेड concept भी बोलते हैं. थर्ड जो है हमारे पास, that is लेविस एसिड बेस कॉन्सेप्ट. और जो फोर्थ है दैट इज लक्स फ्लड कॉन्सेप्ट ऑफ एसिड्स एंड बेसिस, ठीक है। तो 4 कॉन्सेप्ट्स है नॉर्मली जहां से क्वेश्चन आपका बन सकता है एग्जाम्स में। एरिनियस कॉन्सेप्ट चलते हैं नंबर 1 पे। देखो एरिनियस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हम एसिड और बेस किसको बोलेंगे। हमें याद ये रखना है कि अगर आपके पास कोई भी केमिकल है, उस केमिकल कंपाउंड को आप डिसॉल्व करते हैं सॉल्वेंट में, फॉर एग्जांपल यू डिसॉल्व दैट इन वाटर, ठीक है। वाटर में डिसॉल्व करने के बाद इफ इट गिव्स H+, इफ इट फर्निशेस H+, सो दैट इज योर एसिड। बहुत आसान है। एग्जाम्पल हाइड्रोक्लोरिक एसिड, और एग्जाम्पल आप बता सकते हो सल्फ्यूरिक एसिड। You can put more examples, nitric acid and so on. So any chemical species or any chemical compound is said to be acid as per the Arrhenius concept if it furnishes H+ ions upon dissolution, yeah, upon once it is solubilized in some solvent like water. अच्छा, तो base किसको कहेंगे? So base is that chemical species which can furnish hydroxide ion. आप एग्जाम्पल ले सकते हो बहुत कॉमन, सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। सो दिस इज ऑल अबाउट योर एरहीनियस कॉन्सेप्ट। अब इसमें एक बात अब इंपॉर्टेंट जो आप ये फर्दर ऐड कर सकते हैं कि कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रॉन्ग एसिड्स एंड स्ट्रॉन्ग बेसिस यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। देखिए फॉर एग्जाम्पल जैसे आपके पास HCl है और सल्फ्यूरिक एसिड, इफ यू डिसॉल्व दिस इन वाटर तो इट विल गेट आयनाइज्ड, ठीक है। सो इट विल गेट आयनाइज्ड लाइक this fashion. Now if it gets ionized strongly से आप मतलब ये ले सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपके पास 100 मॉलिक्यूल्स ऑफ HCl है, अगर मोर देन 80 और 90 और सारे मॉलिक्यूल्स डिसोसिएट हो गए इनटू H+ एंड Cl, तो हम कहेंगे कि इट्स अ स्ट्रॉन्ग एसिड, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं वी कैन यूज द वर्ड टर्म अल्फा, दैट इज द डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। सो इफ डिग्री ऑफ डिसोसिएशन इज क्लोज टू 1 मीन्स if all the 100 molecules get dissociated, हम कहेंगे that this HCl or this chemical is a strong acid. तो as per the Arrhenius concept, acid is a substance that donates H+. जितना आपने कंपाउंड डाला है सॉल्वेंट में, वाटर में, if it gets completely ionized or if it gets ionized to a larger extent, हम कह सकते हैं strong acid like HCl and sulfuric acid. और weak acid की एग्जाम्पल आप रख सकते हो एक माइंड में एसिटिक एसिड, ठीक है, क्योंकि इट गेट्स वीकली आयनाइज्ड, इट्स डिग्री ऑफ डिसोसिएशन इज वेरी वेरी लेस, या आप कह सकते हो लेस देन 1। अकॉर्डिंगली आप स्ट्रॉन्ग बेस का कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हो। सोडियम हाइड्रोक्साइड इज अ स्ट्रॉन्ग बेस, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड इज अ स्ट्रॉन्ग बेस, अमोनियम हाइड्रोक्साइड इज अ वीक बेस। क्यों? बिकॉज द डिग्री ऑफ डिसोसिएशन इज लेस, व्हाइल एज सोडियम हाइड्रोक्साइड एंड पोटेशियम हाइड्रोक्साइड इन दीज केसेस द डिग्री ऑफ डिसोसिएशन इज हाई। मेरे ख्याल से ये कॉन्सेप्ट, दिस मच इंफॉर्मेशन इज इनफ फॉर द एरहीनियस कॉन्सेप्ट, ठीक है। अच्छा, दूसरा कॉन्सेप्ट हमारे पास है दैट इज द ब्रॉन्स्टेड एसिड बेस कॉन्सेप्ट। अब देखिए ये भी सिमिलर है। ब्रॉन्स्टेड एसिड बेस कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है? अगर आपके पास कोई केमिकल है, दैट केमिकल
once you dissolve that in some solvent, if it furnishes proton, ये important है, if it furnishes a proton. अब यहाँ पे एक आपके पास क्वेश्चन अराइज हो सकता है, यहाँ पे भी प्रोटॉन कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे भी ये in this case also, in this case also you have the concept of this proton furnishing. लेकिन फर्क ये है कि in case of Bronsted acid base concept, it is not necessary कि एक chemical compound के पास हाइड्रोजन एटम हो. In case of Bronsted acid base concept, it is not important, it is not a necessary condition कि वो compound जो acid act करता है that must contain a proton. नहीं, वो compound, for example A, it might react with something else X and it can furnish H plus. During the chemical reaction also it can furnish a proton. So a chemical species once dissolved, if it gives a proton, it's said to be acid. ठीक है? So while as a chemical compound, if it accepts a proton, that's said to be a base. ठीक है? As so Bronsted concept is based upon the proton and furnishing or proton acceptance, and it is not necessary that the chemical compound must contain hydrogen atom. Example, जैसे ये बात तो आपको समझ आएगी, HCl बहुत easy है. हमारे पास एक केमिकल है कार्बन डाइऑक्साइड, इट्स अ गैस. ठीक है? अब कार्बन डाइऑक्साइड के पास अगर हम देखिए, देयर इज नो H plus, but it is considered to be an acid, and that too a Bronsted acid. कैसे? बेसिकली जब आप कार्बन डाइऑक्साइड को डिसॉल्व करते हो वाटर में, तो व्हाट इट डज, इट फॉर्म्स कार्बोनिक एसिड H2CO3. कार्बोनिक एसिड फिर डिसोसिएट होके इट गिव्स H plus एंड बाइकार्बोनेट आयन. अब देखिए यहाँ पे H plus फर्निश हो गया ना, इट इज ड्यू टू डिसोल्यूशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन वाटर. सो वी कैन से दैट कार्बन डाइऑक्साइड इज बेसिकली एन एसिड. ठीक है? तो ये इसका क्या है इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, इसको आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं. लाइकली इफ यू टेक एग्जांपल ऑफ अमोनिया, अब देखिए यहाँ पे आप कंफ्यूजन में फंस जाओगे, अमोनिया के पास हाइड्रोजन है सो इट कैन बी एन एसिड. नो, इट्स नॉट दैट केस. अमोनिया को जब आप डिसॉल्व करते हो ना वाटर में, इट फॉर्म्स समथिंग लाइक अमोनियम हाइड्रोक्साइड स्पीशीज. कैसे? दे विल रिएक्ट टुगेदर, हाइड्रोजन इधर आ जाएगा एंड इट विल फॉर्म अमोनियम हाइड्रोक्साइड. Ammonium hydroxide is an electrolyte, so it will form ammonium ion plus hydroxide ion. अब देखिए ammonium hydroxide is a base now. लेकिन अब यहाँ आप concept अब बताओगे दोबारा, so this is base because it furnishes hydroxide ion. No, it's not that case. Basically ammonia picks up proton from water. This ammonia, it picks up proton from the water to form ammonium ion. So any species that can accept a proton, that's said to be Bronsted base. So as per the Bronsted concept, acid is a chemical species that donates a proton, चाहे directly ये furnish करे या it can react with other chemical to form to give the proton. And Bronsted concept says that a base is a chemical substance that actually accepts a proton. ठीक है? तो ये तो हो गया Lowry Bronsted acid base concept. फिर चलते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, दैट इज लेविस कॉन्सेप्ट. देखिए लेविस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग एसिड बेस को एक्सप्लेन किया जाता है इन टर्म्स ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर. दैट्स इंपॉर्टेंट. दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना नॉर्मल, जैसे फॉर एग्जांपल अमोनिया के ऊपर आपको दो इलेक्ट्रॉन्स दिखते हैं इन द फॉर्म ऑफ लोन पेयर. ठीक है? इस तरह से बहुत सारे वाटर के केस में भी यू आर लाइक दिस. सो एसिड बेस कॉन्सेप्ट हियर इज एक्सप्लेन्ड ऑन द बेसिस ऑफ electron pair. ठीक? तो as per Lewis acid base concept, a chemical species that can accept electron pair. Acid is a species that can accept an electron pair. इसको बोलेंगे एसिड. इसमें आप एग्जाम्पल ले सकते हो, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एग्जाम्पल ले सकते हो ऑफ coordination complexes की. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. So you can put the example of coordination complexes since they contain transition metal, for examples, transition metal like let's say iron. You can take any transition metal. अब transition metals के पास क्या होता है
कि दे हैव वैकेंट डी ऑर्बिटल्स और साथ में प्लस चार्ज. तो वैकेंट डी ऑर्बिटल्स क्या करेंगे? दे हैव द टेंडेंसी दैट दे एक्सेप्ट द इलेक्ट्रॉन पेयर फ्रॉम द लिगैंड्स. So there, since ligand donates an electron pair, so that's said to be a base, and transition metal accepts an electron pair, so it's said to be acid. Likely, you can take the example of carbon dioxide also. Now, carbon dioxide, we know it's an sp hybridized compound. ये होता है आपका pi bond, so it moves towards oxygen. यहाँ पे आपका प्लस चार्ज है. अब आपके कार्बन पे जब प्लस चार्ज आ गया, that means it can accept the electron pair. So कार्बन डाइऑक्साइड को हम कह सकते हैं इट्स एन एसिड एज पर द लेविस कांसेप्ट आल्सो. तो एक केमिकल कंपाउंड को आप डिफरेंट वेज से एक्सप्रेस कर सकते हैं इट्स एसिडिटी और बेसिसिटी. सो इन जनरल, एज पर द लेविस एसिड बेस कांसेप्ट, acid is a species that can accept a lone pair or that can accept an electron pair, and base is a chemical species that can donate a lone pair, for example ammonia. अच्छा, और एक कॉन्सेप्ट आप यहाँ पे याद रख सकते हैं. Let's first wrap this all. Let's take some more examples and some more cases. अच्छा, देखिए, let's say हमारे पास है BF3. Some examples BF3. We have examples like AlCl3. इस तरह से आपने देखा होगा, आपने पढ़ा होगा FeCl3. ये हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में मेनली पढ़ते हैं, मतलब यूजुअली आप वहां पे देख सकते हो them as catalysts. ये सारे कंपाउंड they are considered to be acids. This is basically based on the Lewis acid base concept. क्यों? क्योंकि अगर आप BF3 को देखोगे, it has a vacant orbital available. They have vacant orbitals available. They are electron deficient. तो जब आपके पास vacant orbital available है, so that vacant orbital can accept the electrons from some donating species. So this is said to be Lewis acid. ठीक है? So these are Lewis acids based upon this Lewis concept. So they are basically acidic based upon the Lewis acid base concept. तो ये कुछ और पॉइंट्स थे. अब चलते हैं अपने लास्ट कॉन्सेप्ट पे, दैट इज लक्स फ्लड कॉन्सेप्ट. लक्स फ्लड कॉन्सेप्ट जो है ना, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है. यहां से भी चांसेस होते हैं क्वेश्चन के आने के. लक्स फ्लड कॉन्सेप्ट अगर हम इसको माइंड में रखें ना, यहाँ पे जो बेस है, मींस द एक्सप्लेनेशन, बेसिक्स फॉर एक्सप्लेनेशन ऑफ एसिड्स एंड बेसिस, दैट इज योर हाइड्रोक्साइड आयन. That is your, sorry, oxide ion. This is your oxide ion. This is oxide means O2 negative. ठीक है? This is called oxide. ठीक है? So for Lux-Flood concept, you can explain the acids and bases based upon the oxide ion. कैसे? For example, अगर कोई केमिकल है, it donates oxide ion. किसी भी केमिकल रिएक्शन में किसी केमिकल ने ऑक्साइड आयन को डोनेट किया, और दूसरा केमिकल है दैट एक्सेप्ट्स द ऑक्साइड आयन. नाउ जो डोनर है ना, दैट्स कॉल्ड एज अ बेस. सो बेस इज अ सब्सटेंस, इट्स अ केमिकल स्पीशीज दैट कैन डोनेट एन ऑक्साइड आयन, व्हाइल एज एसिड इज अ केमिकल स्पीशीज दैट कैन एक्सेप्ट एन ऑक्साइड आयन. एक एग्जांपल हम लेते हैं टू अंडरस्टैंड दिस. फॉर एग्जांपल, बहुत कॉमन ये रिएक्शन है और ये आती भी है एग्जाम्स में. कैल्शियम ऑक्साइड, calcium oxide plus silicon dioxide. It gives calcium silicate. ठीक है? अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना, कैल्शियम सिलिकेट में एक तो Ca2 पॉजिटिव है और सिलिकेट 2 नेगेटिव. तो यहाँ पे बेसिकली ये जो ऑक्सीजन, ये जो ऑक्साइड है यहाँ पे, अगर आप इसको डिसोसिएट करना चाहते हो तो आप ऐसे लिख सकते हो. ये ऑक्साइड बेसिकली SiO2 सिलिकॉन डाइऑक्साइड ने एक्सेप्ट किया है. तो सिलिकॉन डाइऑक्साइड इन दिस रिएक्शन इज एन एसिड. क्यों? क्योंकि इसने एक्सेप्ट किया है ऑक्साइड, व्हाइल एज कैल्शियम ऑक्साइड इट्स अ बेस, क्योंकि इसने डोनेट किया और बनाया कैल्शियम आयन. सो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ एसिड्स एंड बेसिस बेस्ड ऑन द Lux-Flood concept.
आप कुछ और एग्जाम्पल रख सकते हो माइंड में, फॉर एग्जाम्पल कार्बन डाइऑक्साइड. नाउ व्हाट इज कार्बन डाइऑक्साइड? कार्बन डाइऑक्साइड इज एसिड और बेस. ऑलरेडी हमने इसको डिस्कस किया, इट्स एन एसिड. नाउ इज इट पॉसिबल टू एक्सप्लेन इट्स एसिडिटी बेस्ड अपॉन द लक्स-फ्लड कॉन्सेप्ट? यस. देखो, अगर आप कैल्शियम ऑक्साइड को रिएक्ट करेंगे विद कार्बन डाइऑक्साइड, व्हाट यू विल गेट इज कैल्शियम कार्बोनेट. यहाँ पे देख लीजिए, दिस इज कैल्शियम 2+, दिस इज कार्बोनेट 2 नेगेटिव. मतलब ये जो ऑक्साइड था कैल्शियम ऑक्साइड के पास, ऑक्साइड आयन हैज बीन ट्रांसफर्ड टू कार्बन डाइऑक्साइड. So carbon dioxide is an oxide ion acceptor, so this is SR to be acid, and calcium oxide is an oxide donor, so this is base. ठीक है, ये कुछ examples है from the Lux-Flood concept of acids and bases. इसके अलावा कुछ और basic points है, so let me try to compile those also here before I will finish it. इसका मतलब है इट इज पॉसिबल, यस इट इज पॉसिबल कि एक केमिकल स्पीशी acts as an acid through one concept and it cannot be explained as an acid through other concept. ये possible है, ठीक है. लेकिन ये सारे concepts है, they are not against each other. यानी आप ये नहीं बता सकते कि एक concept के according एक chemical बनता है acid और दूसरे concept के according ये बनता है base. No, it's not possible. हाँ, ये possible है कि आपने acid को explain किया Arrhenius के concept के according, यहाँ पे ये समझ नहीं आ रहा है. जैसे अभी हम देख रहे थे अमोनिया. अब अमोनिया अगर आप इसको डिजोल्व करोगे तो ये आपको H+ तो नहीं देगा. यहाँ पे लग रहा है इसके पास H है, तो आप ये नहीं बोल सकते कि ये Arrhenius concept के according it contains hydrogen, so this is acid. No, it doesn't furnishes H+. लेकिन जब आप इसको डिजोल्व करते हो वाटर में, वहां पे it furnishes hydroxide. So in that case it accepts a proton from the water, so this is basically acid. This is basically यानी base as per the Bronsted acid base concept. ठीक है, यानी it's possible that कि you may explain acidity or basicity of a chemical species through any of the concepts. कभी कभार एक केमिकल की एसिडिटी एंड बेसिसिटी को आप मल्टीपल कॉन्सेप्ट से एक्सप्लेन कर सकते हैं. जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, हमने कहा कार्बन डाइऑक्साइड इज एन एसिड थ्रू द Lux-Flood concept. It reacts with water to form, it reacts with calcium oxide to form calcium carbonate, so it's a basically oxide acceptor. तो यहाँ से हमने इसको डिस्कस किया. फिर हम चले गए लेविस एसिड बेस कॉन्सेप्ट के लिए. हमने कहा कार्बन डाइऑक्साइड बेसिकली बिकॉज ऑफ द लोन पेयर, तो यहाँ पे प्लस आ जाता है. नाउ इट कैन एक्सेप्ट द इलेक्ट्रॉन पेयर, सो दिस इज एसिड एज पर द लेविस एसिड बेस कॉन्सेप्ट. और थर्ड, कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्ट्स विद वाटर टू फॉर्म कार्बोनिक एसिड. फिर कार्बोनिक एसिड डिसोसिएट होकर H+ देता है, सो प्रोटॉन डोनर इज एसिड एज पर ब्रॉन्स्टेड एसिड बेस कॉन्सेप्ट. तो कार्बन डाइऑक्साइड की एसिडिटी को आप ब्रॉन्स्टेड, लेविस और Lux-Flood के थ्रू एक्सप्लेन कर सकते हैं. ठीक है, अब एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट मेरे माइंड में आया, वो ये है कि वी यूज द टर्म अल्कली. अल्कली हम नॉर्मली कहते हैं बेस को, लेकिन अल्कली कहती है दोज कंपाउंड्स, दोज केमिकल स्पीशीज जो फर्निश करेंगे हाइड्रोक्साइड आयन. ठीक है, इसका मतलब है जब भी किसी केमिकल के पास हाइड्रोक्साइड आयन की टेंडेंसी है फर्निश करने की, इट्स अ बेस, लेकिन इसका नाम है अल्कली. So all the alkalis, since they contain hydroxide, so they can be said to act as bases. लेकिन जो सारे bases है, they cannot be called as alkalis. क्योंकि कुछ bases है, for example अमोनिया, इसके पास tendency to furnish hydroxide नहीं है. ठीक है, likely calcium oxide, it has not the tendency to furnish hydroxide. So it is possible, we can say that alkalis, all the alkalis are bases, whether they are strong or weak, but all the bases they cannot be called as alkalis. ठीक है, तो ये भी आप कॉन्सेप्ट माइंड में रख सकते हैं. इसके अलावा एम्फोट्रिक कॉन्सेप्ट आपको पता हुआ, एम्फोट्रिक कॉन्सेप्ट. एम्फोट्रिक मीन्स दोज केमिकल स्पीशीज दैट दे कैन एक्ट एज एसिड्स एंड बेसिस. फॉर एग्जांपल वाटर, एक एग्जांपल, वाटर एसिड भी एक्ट करता है, इट कैन टेक द प्रोटॉन टू फॉर्म हाइड्रोनियम आयन. So since water accepts a proton, so this is an acid. ठीक है, और दूसरा वाटर की टेंडेंसी ये भी होती है कि it can give us hydroxide ion after dissociation, so this is a base. So water आप कह सकते हैं an amphoteric chemical species, that is it can act as acids and it can act as acid as well as base.
तो ये कुछ थी मेन कॉन्सेप्ट्स एज फॉर दी एसिड्स एंड बेस कंसेप्ट. सो हमारे पास मेनली 4 कॉन्सेप्ट्स ऑफ एसिड्स एंड बेसिस है. वन इज द Arrhenius concept, Bronsted acid base concept, Lewis acid base concept and Lux-Flood acid base concept. मैं दोबारा इसको जल्दी जो एक्सप्लेन करता हूँ. एज पर लेविस कॉन्सेप्ट, एसिड इज अ स्पीशी दैट कैन फर्निश H+ जब उसको डिसॉल्व करते हैं, एंड बेस फर्निशेस हाइड्रोक्साइड. एज पर ब्रॉन्स्टेड एसिड बेस कॉन्सेप्ट, एसिड इज अ सब्सटेंस दैट कैन फर्निश a proton and base is a substance that can accept a proton. As per Lewis acid base concept, acid is a substance that can accept the electron pair and base is a substance that can donate an electron pair. And as for the Lux-Flood concept, acid is a chemical species that can accept oxide ion O2 negative, while as base is a substance that can furnish or that can give the oxide ion. Okay. So hope I have tried my best to make all these concepts to understand in the concise manner. तो थैंक यू. इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप यू आर फ्री टू कॉल एनी टाइम और यू आर फ्री टू राइट डाउन द कमेंट्स. ठीक है, चलो जी, थैंक यू. इसको आप क्लोज कर लेते हैं.